तो हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माई चैनल। तो गाइस आज मैं उम्मीद करती हूँ कि ठीक होंगे। तो गाइस आज की मैंने बहुत दिनों बाद वीडियो बना रही हूँ क्योंकि मैं थोड़ा बिजी थी। और आज की वीडियो में आपको कुछ सिखाने वाली हूँ। मेरी मम्मा तो सैंडल्स आई थी मेरे लिए, और ये बहुत प्यारे सैंडल हैं, 2 हैं। और अब मैं आपको खोल के दिखाती हूँ। और इसका रिएक्शन बहुत अच्छा था। और बैकग्राउंड आपको थोड़ा शोर हो रहा हो तो इग्नोर कीजिएगा। और अब मैं आपको दिखाती हूँ। हाँ, ये पहला है बॉक्स, और और दूसरा ये है। ये दो लाए थे, मम्मा लाए थे। और सबसे पहले मैं आपको ये वाला दिखाती हूँ। इसमें ग्रीन कलर के सैंडल्स हैं ये वाले। और ये देखिए मैं पहन के दिखाती है। नेक्स्ट पार्ट में दूसरे जूते दिखाऊंगी और बताइएगा कैसे हैं। नेक्स्ट पार्ट में बहुत प्यारे जूते आएंगे। तो पापा का अल्लाह हाफिज़।